जय श्री राम। कि एहि विधि उपजय लक्ष्य जब, सुंदरता सुख मूल, तदपि सकोच समेत कवि कहाहि सीय समतूल। इस प्रकार जब सुंदरता और सुख की मूल लक्ष्मी उत्पन्न हो तो भी कवि लोग उसे बहुत ही संकोच के साथ सीता जी के समान कहेंगे। कि चली संग लय सखी सयानी, अगावत गीत मनोहर बानी। कि सोह नवल तनु सुंदर सारी, अजगत जननी अतुलित छवि भारी। सयानी सखियाँ सीता जी को साथ लेकर मनोहर बाणी से गीत गाती हुई चलीं। सीता जी के नवल शरीर पर सुंदर साड़ी सुशोभित है। जगत जननी की महान छवि अतुलनीय है। कि भूषण सकल सुदेश सुहाए, कि अंग अंग रचि सखिन बनाए। कि रंग भूमि जब सिय पगुधारी, देखी रूप मोहे नर नारी। सब आभूषण अपनी अपनी जगह पर शोभित हैं, जिन्हें सखियों ने अंग अंग में भली भांति सजाकर पहनाया है। जब श्री सीता जी ने रंगभूमि में पैर रखा तब उनका दिव्य रूप देखकर स्त्री पुरुष सभी मोहित हो गए। कि हरसि सुरन दुंदुभि बजाई, बरसि प्रसून अप्सरा गाई। कि पानी सरोज सोह जयमाला, अवचट चितय सकल भुआला। देवताओं ने हर्षित होकर नगाड़े बजाए और पुष्प बरसा कर अप्सराएं गाने लगीं। सीता जी के कर कमलों में जयमाला सुशोभित है। सब राजा चकित होकर अचानक उनकी ओर देखने लगे। किसी चकित चित राम ही चाहा, अभय मोह बस सब नर नाहा। कि मुनि समीप देखे दो भाई, लगे ललकी लोचन निधि पाई। सीता जी चकित चित्त से श्री राम जी को देखने लगीं। तब सब राजा लोग मोह के वश में हो गए। सीता जी ने मुनि के पास बैठे हुए दोनों भाइयों को देखा तो उनके नेत्र अपना खजाना पाकर ललचाकर वहीं श्री राम जी में जा लगे और स्थिर हो गए। कि गुरजन लाज समाजु बड़, देखि सीय सकुचानि। लाग बिलोकन सखिन तब रघुबीर उरयानि। परंतु गुरजनों की लाज से तथा बड़े समाज को देखकर सीता जी सकुचा गईं। वे श्री रामचंद्र जी को हृदय में लाकर सखियों को ओर देखने लगीं। कि राम रूप अरु सिय छवि देखे, नर नारी न परिहरि निपेशे। सोचहि सकल कहत सकुचाई, अविधि सन विनय करहि मन माही। श्री रामचंद्र जी का रूप और सीता जी की छवि देखकर स्त्री पुरुषों ने पलक मारना छोड़ दिया। सब एकटक उन्हीं को देखने लगे। सभी अपने मन में सोचते हैं पर कहते सकुचाते हैं। मन ही मन वे विधाता से विनय करते हैं। कि हरु विधि बे की जनक जड़ताई, अमति हमारी असि देहि सुहाई। बिनु विचार पनु तजि नर नाहु, सिय राम कर करहि विबाहु। हे विधाता, जनक की मूढ़ता को शीघ्र हर लीजिए और हमारी ही ऐसी सुंदर बुद्धि उन्हें दे दीजिए जिससे बिना ही विचार किए राजा अपना प्रण छोड़कर सीता जी का विवाह राम जी से कर दें। कि जगु भल कहाहि भाव सब काहू, हट कीने अंतर उरदाहू।
यही लालसा मगन सब लोगू, बरी सांवरो जानकी जोगू। संसार उन्हें भला कहेगा, क्योंकि यह बात सब किसी को अच्छी लगती है। हठ करने से अंत में भी हृदय जलेगा। सब लोग इसी लालसा में मगन हो रहे हैं कि जानकी जी के वर, योग्य वर तो ये सांवला श्री राम भगवान ही हैं। कि तब बंदी जन जनक बुलाए, अबिरदावली कहत चली आए। कह नृप जाऊ कहु पन मोरा, चले भाट ही हरषु न थोरा। तब राजा जनक ने बंदी जनों भाटों को बुलाया। वे विरदावली वंश की कीर्ति गाते हुए चले आए। राजा ने कहा, जाकर मेरा प्रण सबसे कहो, भाट चले। उनके हृदय में कम आनंद नहीं था, अर्थात वे बहुत ही आनंदित थे। कि बोले बंदी बचन बर, सुनहु सकल महिपाल। पन विदेह कर कहीं हम, भुजा उठाई विशाल। भाटों ने श्रेष्ठ वचन कहा, हे पृथ्वी की पालना करने वाले सब राजागण, सुनिए। हम अपनी भुजा उठाकर जनक जी का विशाल प्रण कहते हैं। कि नृप भुज बल विदु शिव धनु राहु, गरुव कठोर विदित सब काहू। रामन बानु महाभट मारे, देखी सरासन गवहीं सिधारे। राजाओं की भुजाओं का बल चंद्रमा है, शिव जी का धनुष राहु है, वह भारी है, कठोर है, ये सबको विदित है। बड़े भारी योद्धा रावण और बाणासुर भी इस धनुष को देखकर चुपके से चलते बने। उसे उठाना तो दूर, छूने तक की रावण और बाणासुर ने हिम्मत नहीं दिखाई। अर्थात रावण और बाणासुर धनुष को बिना छुए ही चले गए। कि सोई पुरारी को दंडु कठोरा, राज समाज आज जोई तोरा। त्रिभुवन जय समेत वैदेही, बिनहि विचार बरहि हटिते ही। उसी शिव जी के कठोर धनुष को आज इस राज समाज में जो भी तोड़ेगा, तीनों लोकों की विजय के साथ ही उसको जानकी जी बिना किसी विचार के हठपूर्वक वरण करेंगी। सुनिपन सकल भूप अभिलाषे, भटमानी अतिशय मन भाखे। परिकर बांधि उठे अकुलाई, चले इष्ट देवन सिर नाई। प्रण सुनकर सब राजा ललचा उठे। जो वीरता के अभिमानी थे वे मन में बहुत ही तमतमाए, कमर कसकर अकुलाकर उठे और अपने इष्ट देवों को सिर नवाकर चले। तमकिता की तक शिव धनु धरही, उठई न कोटि भांति बलु करही। जिनके कछु विचारु मन माही, चाप समीप महीप न जाही। वे तमक कर बड़े ताव से शिव जी के धनुष की ओर देखते हैं और फिर निगाह जमाकर उसे पकड़ते हैं। करोड़ों भांति से जोर लगाते हैं, पर शिव जी का धनुष उठता नहीं। जिन राजाओं के मन में कुछ विवेक है वे तो धनुष के पास जाते ही नहीं। जय श्री राम, जय श्री राम।